सुजुकी GSX 8S। अब इसकी जो है टेस्ट राइड लेते हैं, चला के देखते हैं चलाने में कैसी है। छोटा सा हैंडल है, वही नेकेड कंफर्ट। बाकी सुजुकी का इंजन है तो स्मूथनेस बहुत अच्छी है, काफी अच्छी पावर, बहुत स्मूथ ब्रेकिंग, हर चीज बहुत बैलेंस्ड, वेट भी पावर भी हर चीज बहुत ज्यादा बैलेंस्ड। हालांकि इंजन बड़ा है मगर मशीन फील बहुत छोटी हो रही है, जरा सा एक्सीलेटर पे एकदम से गाड़ी भाग रही है। आखिर सुजुकी है तो हर चीज बहुत जबरदस्त, ब्रेकिंग बहुत प्यारी, कोई भी स्किट्स नहीं है। ओवरऑल बाइक बहुत जबरदस्त है, सिर्फ साउंड जो है 2 सिलेंडर का है, उसके अलावा और कुछ भी के अंदर मुझे कमी नहीं लगी। Safety Roshan official channel.